कोरोना वायरस के कारण इस समय लोग घबराए हुए हैं। भारत में कोविड-19 के मरीज की संख्या 171 पहुंच गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों को अपने अपने घरों में रहने को कहा है और बाहर ना जाने की सलाह दी है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अस्पतालों पर बोझ ना बने। सामान्य बीमारी के लिए आप अपने फैमिली डॉक्टर या करीबी डॉक्टर से फ़ोन पर सलाह ले सकते हैं। इस समय सबसे ज़्यादा बुरी मानसिक स्थिति उन लोगों की है जिसे खांसी, बुखार, जुकाम जैसे लक्षण परेशान कर रहे हैं, क्योंकि कोरोना वायरस में भी ऐसे ही लक्षण पाए जाते हैं। इसलिए लोग इन स्थितियों में काफ़ी ज़्यादा घबरा रहे हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि अगर किसी भी व्यक्ति को खांसी, जुकाम, बुखार जैसी समस्या है तो उसे क्या करना चाहिए और उसकी फैमिली मेंबर को क्या करना चाहिए। सबसे अहम और ज़रूरी बात, खांसी, जुकाम और बुखार इस बात का संकेत बिल्कुल नहीं है कि आप कोरोना वायरस के शिकार हैं। एक्सपर्ट के अनुसार 2000 से ज़्यादा स्थितियां और बीमारियां हो सकती हैं जिसके कारण आपको खांसी, जुकाम, बुखार जैसी समस्या हो सकती है। खासकर मार्च के महीने में जिस तरह से कई राज्यों में बारिश और ठंड का अभी भी असर बरकरार है, उसे देखते हुए सामान्य फ्लू, निमोनिया, स्वाइन फ्लू, कॉमन फ्लू के कारण भी खांसी, जुकाम और बुखार हो सकता है। इसलिए अगर आपको ये समस्या हो रही है तो घबराए नहीं। अब जाने की ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए। अगर आप अकेले रहते हैं तो क्या करें। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने घर परिवारों से अलग दूसरे शहर में या दूसरे देश में रहते हैं, खासकर स्टूडेंट और नौकरी करने वाले लोग। अगर कोई व्यक्ति अकेला रहता है और उसे खांसी, जुकाम या बुखार की समस्या है तो जरूरी है कि सबसे पहले वो अपने घर से निकलना बंद कर दे। ऐसे व्यक्ति को पहली बार खांसी, जुकाम या बुखार के लक्षण दिखने लगे तो उसे कम से कम 7 दिन तक अकेले रहना चाहिए। अगर इन 7 दिनों में उसकी स्थिति गंभीर होती दिख रही है तो उसे मास्क पहनकर अपने नज़दीकी सरकारी अस्पताल में संपर्क करना चाहिए या सरकार द्वारा जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके सहायता मांगनी चाहिए। लेकिन ध्यान रखें, अगर आपको लगता है कि आपका बुखार, खांसी या जुकाम इन 7 दिनों में सामान्य है, जैसे कि हमें नॉर्मल होता रहता है, अगर वैसा है तो घबराने की बात नहीं है। इसके लिए आप नज़दीकी डॉक्टर से मिलकर दवा ले सकते हैं। सावधानी के लिए बस इतना जरूर करें कि मुंह में मास्क और हाथों पर ग्लव्स पहनकर अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाएं। अगर आप परिवार के साथ रहते हैं तो क्या करें। अगर आप अपने परिवार के साथ रहते हैं या आपको या आपके परिवार के किसी भी सदस्य को खांसी, जुकाम, बुखार के लक्षण दिखते हैं तो ऐसी स्थिति में कुछ सामान्य बातों का ध्यान रखना जरूरी है। परिवार में जिस सदस्य को सबसे पहले खांसी, जुकाम, बुखार के लक्षण दिखे उसे और उसके परिवार को कम से कम 14 दिनों के लिए घर से बाहर ना निकलने की सलाह दी जाती है। ऐसी स्थिति में परिवार के जिस सदस्य को खांसी, जुकाम और बुखार का लक्षण सबसे पहले दिखता है उसके लिए एक अलग कमरे का प्रबंध करें। उस कमरे में उस व्यक्ति के लिए जरूरी सामग्रियां जुटाएं और उसे कहें कि वो कमरे से बाहर ना निकले। ऐसे व्यक्ति के लिए साबुन, सैनिटाइजर, टॉवल, चादर, तकिया, टिश्यू पेपर, मास्क, रुमाल और जरूरी दवाइयों का उचित प्रबंध पहले दिन से ही कर ले। ध्यान दें, ऊपर बताया जा चुका है कि ऐसी स्थिति में आप अपने घरों में से 14 दिन तक बाहर ना निकलें और परिवार के दूसरे मेंबर अपने मुंह, नाक या आंखों पर हाथ लगाने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह 20 सेकंड तक धो लें। इसके अलावा जरूरी बातों और कामों के लिए रोगी व्यक्ति से कम 3 फीट यानी 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। अगर इन 7 दिनों में मरीज की स्थिति में कोई गंभीरता दिखाई देती है, जैसे सांस लेने में तकलीफ, उल्टी या खांसते खांसते दम भरना आदि, तो उसे नज़दीकी सरकारी अस्पताल में ले जाना चाहिए। ध्यान रखें कि मरीज और साथ में जाने वाले दोनों के हाथों में ग्लव्स और मुंह में मास्क होना चाहिए। अगर परिवार के दूसरे सदस्यों में दिखे लक्षण तो क्या करें। घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको या परिवार के किसी भी सदस्य को खांसी, जुकाम, बुखार जैसे लक्षण दिखते हैं तो घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि भारत सरकार के अनुसार कोरोना वायरस अभी कम्युनिटी स्तर तक नहीं फैला। इसलिए अगर आपने हाल में ही कोई विदेशी यात्रा नहीं की है या किसी ऐसे व्यक्ति से नहीं मिले हैं जो विदेश से लौटा हो, तो आपको कोरोना वायरस की संभावना बहुत ही कम है। सर्दी, जुकाम, बुखार इस सीजन में दूसरे कारणों से भी हो सकता है। दूसरे तरह के फ्लू भी संक्रामक होते हैं, इसलिए वो भी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैल सकते हैं। इसलिए अगर आपके परिवार में 2 से ज़्यादा सदस्यों को भी खांसी, जुकाम, बुखार है तो घबराने की जरूरत नहीं है। बुजुर्गों को लेकर रहें सचेत।
अगर आपके घर में कोई सदस्य 60 साल या उससे ज़्यादा उम्र का है तो और उसमें ये लक्षण दिखाई देते हैं तो उसे थोड़ा संचेत रहना चाहिए। सांस की तकलीफ महसूस होने पर ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति को सबसे पहले अस्पताल पहुंचाना चाहिए। कोरोना वायरस के कारण जो जवान लोग चपेट में आए हैं उनके ठीक होने का रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए ऐसे लोगों को चिंता करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। लेकिन कोरोना वायरस के चपेट में आए बुजुर्ग का रिकॉर्ड दुनिया के सभी देशों में खराब ही रहा है, इसलिए ऐसी स्थिति में आपको सावधान रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको थोड़ी सी हेल्प करेगी और सभी लोग इस टाइम घर पे बैठे होंगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग अलर्ट हो सके। धन्यवाद।